अगर आप में हिम्मत है तो ये बताओ, ये दोनों रंग को साथ में मिलाया जाए तो कौन सा एक रंग बनेगा, लाल या नीला? जिनको लगता है नीला रंग बनेगा ओ लाइक करके कमेंट में ए लिखे, जिनको लगता है लाल रंग बनेगा ओ सब्सक्राइब करके कमेंट में भी लिखे। चलो देखते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले अरे बेटा, हमें इग्नोर मत करो। इस बार तुम एग्जाम में पास होना चाहते हो, मैं तुम्हें एग्जाम में पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र के पास शेयर करना होगा। और बेटे, जाते जाते कमेंट बॉक्स में जय सरस्वती माँ लिखना। ये तो नीला रंग बना, कमेंट कीजिए।